हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो हम आज आपको दिखाने वाले हैं सिरोही की पट्टे, जो 6-7 महीने 8 महीने की पट्ट है। ये आज हम आपको दिखाने वाले हैं। सिरोही, अजमेरी और गोजरी ब्रीड में है। ये देखो, ये अजमेरा में है, ये अजमेरा की है, ये सिरोही में है और ये गोजरी में है। ये देखो, एक नंबर क्वालिटी। इसमें कुछ मेल भी है, देखो ये गोजरी का मेल है, ये मेल है और इसमें फीमेल है। ये देखो, सिरोही में फीमेल है। 7 से 8 महीने को 6 महीने की पट्टे हैं ये देखो, ये अपने पास अभी 60 बच्चों का लोट अवेलेबल है, 60 पट्टों का लोट अवेलेबल है। जिस किसी भाई को चाहिए कांटेक्ट करके ले सकता है। ये देखो, एक नंबर क्वालिटी, फुल शाइनिंग, डबल हड्डी। ये देखो, ये देखो गुजरी में, ये देखो गुजरी में एक नंबर पट्टे। ये देखो, एक नंबर क्वालिटी, स्टॉक का माल है। कोई भी कस्टमर फार्म विजिट करके ले सकता है अपन से। ये देखो अजमेरा में, ये देखो, एक नंबर क्वालिटी, पूरा का पूरा माल है। ये स्टॉक का माल है, खड़ा है अपने पास अभी। जिस किसी भाई को चाहिए कांटेक्ट करके ले सकता है। ये देखो, कुछ इसमें ब्लैक भी है, ब्लैक पट्टे भी है। ये प्राइस अपन 250 रुपये किलो के हिसाब से ये लोट अपन सेल कर देंगे। और इनमें से मनपसंद का माल निकाल सकता है, पसंद के हिसाब से निकाल लेना। ये देखो, एक नंबर क्वालिटी। एड्रेस है अपना राजस्थान, अजमेर। अजमेर बस स्टॉप से 6 से 7 किलोमीटर दूरी, सिक्कर रोड पे, मारवाड़ गोट फार्म। एक नंबर क्वालिटी में सारा का सारा लोट। और ऑल इंडिया ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था अवेलेबल है अपने पास। कहीं कस्टमर कहीं से भी आता है, ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी आता है, तो ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था यहाँ से कंप्लीट करके देंगे। ये देखो, एक नंबर क्वालिटी। ऑल वैक्सीनेशन कंप्लीट है, पीपीआर, ईटी, एफएमडी तीनों प्रकार के वैक्सीन कंप्लीट है। ये देखो। तो ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।